तो भारतीय और कुछ एक में भारी वर्षा भी होने की संभावनाएं उत्तर पश्चिम भारत मध्य भारत पूर्वी और पूर्वोत्तर के राज्यों में और पश्चिमी छह से सात दिनों में और जो अत्यंत भारी वर्षा का जोन रहने वाला है आने वाले चौबीस घंटे में वो रहेगा पूर्वी राजस्थान मध्य महाराष्ट्र के घाटी एरिया इसके अलावा दक्षिणी तटीय महाराष्ट्र गोवा और तटीय और दक्षिणी तीर्थ कर्नाटक वहाँ पर आ जाते हैं भारी वर्षा यानी कि इक्कीस सेंटीमीटर या उसके आसपास की वर्षा हो सकती है दूसरा पॉइंट हमने रखा है कि भारी से भारी वर्षा का दौर जो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में आने वाले पाँच दिनों में देखा जा सकेगा अगर हम पिछले 24 घंटे के मौसम की बात करें तो पश्चिमी तट और पूर्वी राजस्थान यहाँ पर बहुत अच्छी वर्षा देखने को मिली है अत्यंत भारी वर्षा पूर्वी राजस्थान में देखने को मिली है बत्तीस सेंटीमीटर तक के स्तर की वर्षा राजस्थान में गुजरात रीजन में भी एक्सट्रीम वेवी रेनफॉल सत्ताईस सेंटीमीटर गोवा में भी बाईस सेंटीमीटर दक्षिणी तटीय महाराष्ट्र वहाँ पर सिंधुदुर्ग जिले में बाईस सेंटीमीटर इसके अलावा जो मध्य महाराष्ट्र के घाट एरिया है वहाँ पर भी पुणे और उसके आसपास के क्षेत्रों में और इसके अलावा तटीय कर्नाटक यहाँ पर अत्यंत भारी वर्षा देखने को मिली है वहीं हैवी वेरी रेनफॉल सात से बीस सेंटीमीटर तक केसर की वर्षा इंटीरियर उड़ीसा हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड छत्तीसगढ़ और तटीय महाराष्ट्र आसाम केरला और दक्षिण इंटीर कर्नाटक में देखने को मिली है वहीं भारी वर्षा सात से ग्यारह सेंटीमीटर तक केसर की वर्षा अरुणाचल प्रदेश उसके साथ साथ जो है झारखंड कंगे पश्चिम बंगाल मध्य प्रदेश तमिलनाडु और उत्तरी इंटीर कर्नाटक में देखने को मिली है अगर हम बात करें आज के सनाप्टिक सिस्टम्स की तो मानसून ट्रफ अभी अपनी जो सामान्य स्थिति से दक्षिण में देखी जा रही है अभी वो बीकानेर से शुरू होकर के दीघा से होते हुए उत्तरी पूर्वी बंगाल की खाड़ी में जा रही है इसके अलावा आज वो एक ओप्स रोड ट्रप भी है जो कि महाराष्ट्र और कर्नाटका तटों के के समीप देखी जा रही है इसके अलावा एक साइक्लोन सर्कुलेशन पश्चिमी राजस्थान जो का मध्य भाग है वहाँ और दूसरा सर्कुलेशन जो उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश उसके आसपास देखा जा रहा है इसके अलावा एक उत्तरी उड़ीसा और उससे सटा हुआ जो गंगी पश्चिम बंगाल वहाँ पर भी एक सर्कुलेशन है और एक ट्रफ लाइन जो है निम्न छोभ मंडल और मध्यक्षोभ मंडल में उत्तरी पूर्वी अरब सागर से उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी तक मध्य भारत से होते हुए जा रही है